वालेकुम गाइस, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। यूट्यूब चैनल पे नए हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। आज आपको बताऊंगा इस गाड़ी में क्या है। ये आप आवाज़ चेक कर सकते हैं। ये किस चीज़ का आवाज़ है आपको बताता हूँ। पहले ये तरीक़ेकार बताऊँगा। ये डैमेज चेन का आवाज़ है। ये डैमेज चेन चेंज करनी है इसकी गाड़ी बंद कर। पहले आपने खोलना है गियर लीवर। 10 नंबर की टी लगेगी गियर लीवर को। उसके बाद ये 8 नंबर की हल्की है, ये इन बोल्टों को लगेगी। आजब मैग्नेट कवर खोल लेना आपने 8 नंबर की टी से। गाड़ी भी 2023-24 मॉडल है, 23 भी नहीं। ये आप देख सकते हैं बाइक। इसकी डैमेज चेन आवाज़ कर रही है। उसके बाद आपने खोलना है मैग्नेट, ये वाला बोल्ट 14 नंबर का, चाबी लगेगी। पहले आपने क्या करना है, अगर शिकंजा है तो सही है, अगर नहीं है तो आप जुगाड़ से भी काम कर सकते हैं। ये आपने इधर नट फंसा लेना, उसके बाद से चोट मारेंगे ये बोल्ट खुल जाएगा। ऐसे करके इधर पेचकस लगा के थोड़ी चोट मार के मैग्नेट निकाल सकते हैं। ये 4 नंबर की मोटी बिट ले लेनी है आपने, मोटे वाली बिट 4 नंबर। ये ऐसे करके आपने खोल लेना बोल्ट। उसके बाद एक मुंह वाला पेचकस ले लें, यहाँ से आपने कॉइल प्लेट को बाहर निकालना है ऐसे करके। ऐसे करके आपने खोलना है। उसके बाद उस साइड से बोल्ट खोल 10 नंबर का। 10 नंबर की टी लगेगी। बस खोल गया। फिर उसके बाद ये आपने रबड़ वाला नट खोल लेना। ये आपने 8 नंबर की टी लेके ये बोल्ट खोल लेना दोनों गाड़ी के। उसके बाद ऐसे करके चोट मारना है।
ये टाइमिंग गाड़ी निकल आई। अब मैग्नेट को निकाल देंगे। ये बोल्ट खोलेंगे, रूलर वाला, रबड़ वाला। ऐसे करके इसे बाहर निकाल लेंगे ये बोल्ट। उसके बाद आपने ये वाला रबड़ निकाल लेना, छोटे वाला। ये आप देख सकते हैं रबड़ कैसे ख़त्म हो गया। ये रही इसकी टाइमिंग चेन। उसके बाद ये होंडा की टाइमिंग चेन है, ये देख सकते हैं। और ये वाले रबड़ खोल के देखता हूँ। ये रबड़ देख लें और ये वाला चेक कर लें। उसके बाद ये टाइमिंग चेन है। इसे क्या करना है, आपने ऐसे करके इसके अंदर फिट करना है। ये देख सकते हैं, ये रबड़ गया। चलो उसके बाद ये वाला बोल्ट लगाना है आपने। बहुत गर्म है गाड़ी यार। ये ऐसी वाली ये वाली वायर लगा के आपने इसे बाहर निकाल लेना है। उसके बाद थोड़ा इधर के बाद इसके ऊपर आपने ऐसे करके बिठा देना। गाड़ी गर्म बहुत ज़्यादा है यार। वो वाला रबड़ लग गया बड़े वाला। अब आपने छोटे वाला ये रबड़ लगाना है। ऐसे करके ये छोटे वाला रबड़ लगा लें। उसके बाद आपने ये कॉइल प्लेट फिट करनी है। कॉइल प्लेट फिट करने के बाद ये ऐसे करके आपने कॉइल प्लेट लगानी है। उसके बाद ये वाले वायर इधर लगा दें। ये रहे इसके स्क्रू। ये स्क्रू आपने अच्छे से टाइट कर लेने हैं। उसके बाद मैग्नेट लगाएं। मैग्नेट इसलिए लगाना है कि टाइमिंग सेट करनी है आपने। ये वायर मैंने निकाल ली। वायर निकालने के बाद ये वाली गाड़ी लगानी है। ये वाली आपने ले लें छोटा। उसके मदद से आपने गाड़ी के ऊपर ये चैन लगा लेनी है। गाड़ी के ऊपर मैंने चैन लगा ली है, लेकिन ये इसकी टाइमिंग जो है ना नीचे मोबाइल नज़दीक कर देख तो सही किधर है।
देख सकते हैं निशान आमने सामने। उसके बाद ये वाला जो है ना निशान इधर होना चाहिए। अब आपने ये वाले 8 नंबर के जो 2 बोल्ट हैं, हाँ तो मेरा वीडियो में ये दोनों लगा लें। अब आपने क्या करना है, इसे टाइट करना है। यहाँ पर पेचकस लगा लें जैसे कि घूमे नहीं किसी तरफ भी। उसके बाद ये दोनों बोल्ट जो है अच्छे से टाइट कर लें। बोल्ट टाइट करने के बाद अब आपने क्या करना है, ये मैग्नेट के वाशर और बोल्ट है, ये लगा लें। ये रहा मैग्नेट का सकंजा। यही 14 नंबर का रिंग पाना जो है, ये आपने ऐसे करके लगा के इसे अच्छे से टाइट कर लेना मैग्नेट को भी, जैसे कि ये खुल नहीं पाए कभी भी। उसके बाद ये टिक्की इसे आपने क्या करना है, ये वाली जगह जो है इधर करके लगानी है यहाँ पर। अब उस तरफ से बोल्ट लगाएगा, ऐसे करके आपने अच्छे से बिठा लेनी है। बस अब आपने क्या करना है, ये टाइमिंग चेंज करेंगे ये वाला से ऐसे करके नीचे से लगाना है। और ये 14 नंबर का बोल्ट है। ये 14 नंबर का रिंग पाना है। ये मट्टी वगैरह बहुत ज़्यादा लगी हुई है, इसे साफ करके। ये मैग्नेट कवर है, आपने ये वाला बड़े वाला बोल्ट इधर लगाना है। उसके बाद ये भी बड़े वाला है, इसे आपने नीचे लगा लेना इस तरफ। उसके बाद ये वाला बोल्ट जो है ये आपने यहाँ पर लगाना है। 8 नंबर की टी ले लें, टी के साथ 3 बोल्ट अच्छे से करके टाइट कर लें। उसके बाद गियर लीवर लगाना है। गियर लीवर ऐसे करके आपने लगाना है। ये देख सकते हैं गियर लीवर सही है। और 10 नंबर का ये वाला बोल्ट जो है ये गियर लीवर का है। अब आपको गाड़ी स्टार्ट करके साउंड चेक कराते हैं। ये बाइक स्टार्ट की है, बाइक का साउंड सुन लें। आवाज़ बंद हो गया डैमेज चेन का, किसी चीज़ का आवाज़ नहीं है बाइक में। ज़ीरो का आवाज़ है बिल्कुल।
आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल बाइक मेकर्स। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो सब्सक्राइब करें और मज़ीद वीडियो देखने के लिए आपको मिलेंगी बेल लाइक को दबाएं और अपने घर में औजार लेके आप टाइमिंग चेन चेंज कर सकते हैं।